بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم یہ کاشانہ بصیرت کا آڈیو بک سیکشن ہے. ہم جو کتاب پڑھ رہے ہیں اس کتاب کا نام ہے محرمات اسلام. کتاب کی تالیف حجت الاسلام سید محمد حسینی بہرانچی صاحب نے کی ہے, ترجمہ محمد حسن جعفری صاحب, تہذیب و تدوین رضا حسین رضوانی صاحب. اب ہم کتاب کا پارٹ 18 پڑھیں گے. نمبر 48, غرور اور تکبر. غرور و تکبر گناہ کبیرہ ہیں. قرآن مجید میں نمبر 1, کیا تکبر کرنے والوں کا ٹھکانہ دوزخ نہیں ہے؟ سورہ زمر آیت نمبر 60. نمبر 2, کہا جائے گا کہ دوزخ کے دروازوں میں داخل ہو جاؤ جہاں تم ہمیشہ رہو گے, تکبر کرنے والوں کا برا ٹھکانہ ہے. سورہ زمر آیت نمبر 72. نمبر 3, اس طرح سے اللہ ہر سرکش متکبر کے دل پر مہر لگا دیتا ہے. سورہ مومن آیت نمبر 35. نمبر 4, ابلیس نے سجدہ آدم سے انکار کیا اور تکبر کیا اور کافروں میں سے ہو گیا. سورہ بقرہ آیت نمبر 34. معصومین نے اپنے ارشادات میں تکبر کی بہت زیادہ مذمت کی ہے. نمبر 1, امام محمد باقر علیہ السلام نے فرمایا ہے, عزت و کبریائی اللہ کا لباس ہے, جو اس میں سے کسی کو بھی حاصل کرنے کی کوشش کرے گا خدا اسے منہ کے بل دوزخ میں پھینک دے گا. نمبر 2, امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا ہے, اللہ نے دوزخ میں تکبر کرنے والوں کے لیے ایک وادی مخصوص کی ہے جس کا نام سقر ہے. اس نے اللہ سے اپنی تپش کی شدت کی شکایت کی اور خدا سے ایک سانس لینے کی اجازت طلب کی. خدا نے اسے سانس لینے کی اجازت دی تو اس نے سانس لیا, اس سے اتنی حرارت نکلی کہ ساری دوزخی جل گئی. نمبر 3, امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا ہے, قیامت کے دن متکبرین کو چیونٹیوں کی شکل میں محشور کیا جائے گا. لوگ انہیں رونتے رہیں گے یہاں تک کہ اللہ حساب سے فارغ ہو جائے. نمبر 49, خود پسندی اور خود ثنائی. خود پسندی اور خود ثنائی انتہائی ناپسندیدہ فعل ہے. مومن ہمیشہ ڈرتا رہتا ہے کہ نہ جانے اس کے اعمال قبول بھی ہوں گے یا نہیں. وہ اپنے متعلق کبھی بھی مطمئن نہیں ہوتا. وہ اپنے اندرونی اور بیرونی اعمال کے محاسبے سے ہمیشہ خوفزدہ رہتا ہے اور دوسروں کو اپنے سے بہتر اور اپنے آپ کو دوسروں سے حقیر سمجھتا ہے. اس کی پوری زندگی امید و خوف کے درمیان گزرتی ہے اور مرتے دم تک سوچتا رہتا ہے کہ نہ جانے اس سے کیا سلوک کیا جائے گا. اللہ تعالیٰ نے خود ثنائی سے منع فرمایا ہے. ارشاد الہی ہے, خود ستائی نہ کرو کیونکہ خدا بہتر جانتے ہیں کہ اہل تقویٰ کون ہیں. سورہ نجم آیت نمبر 32. اس آیت کے متعلق امام جعفر صادق علیہ السلام سے پوچھا گیا تو آپ نے فرمایا کہ یہ خود ستائی ہے کہ ایک شخص کہے کہ میں نے کل رات نماز پڑھی تھی اور پرسوں مستحب روزہ رکھا تھا, پھر فرمایا کہ امیر المومنین کے سامنے کچھ لوگوں نے اپنے نیک اعمال یوں ہی بیان کیے, تو آپ نے فرمایا میں رات کو سویا تھا اور دن میں بھی سو لیتا ہوں, اگر مجھے فرصت مل جائے تو کچھ دیر اور سو جاؤں گا. سید ہاشم بحرینی, تفسیر برہان, جلد نمبر 4, صفحہ نمبر 254. اسی لیے روایت میں بیان ہوا ہے کہ امام موسیٰ کاظم علیہ السلام نے ہشام سے فرمایا تھا, اے ہشام, بندوں میں عقل سے افضل چیز تقسیم نہیں کی گئی ہے. عقل مند کا سونا جاہل کے جاگنے سے بہتر ہے. بحر الانوار, جلد نمبر 75, صفحہ نمبر 312. اس جملے سے مراد حضرت
इस जुमले से हजरत की मुराद ये है कि जाहिल जब कभी शब्बेदारी करता है तो वो अपनी इबादत की वजह से मغرور हो जाता है और खुद सनाई करने लग जाता है, लेकिन अगर आकिल शब्बेदारी ना भी करे तो वो अपने रब से शर्मिंदगी महसूस करता है, और अगर वो इबादत भी करता है तो इस पर मغرور नहीं होता। बुनियादी तौर पर खुद पसंदी और खुद सनाई एक ख़तरनाक रूहानी मर्ज़ है। ये इंसानी इकदार से तही दामन होने की तमहीद है। इस बीमारी का इलाज तवाज़ो और इंकसारी है। इमाम अली रज़ा अलैहि सलाम फरमाते हैं, तवाज़े के कई मदारिज हैं। इसका पस्त तरीन दर्जा यह है कि इंसान कल्ब सलीम के साथ अपनी कदर व कीमत को पहचाने और ख़ुद को असली मकाम पर रखे और इस पर राज़ी रहे। काफ़ी जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 124। तवाज़ो तमाम इंसानी खूबियों की असास है, क्योंकि तवाज़ो हर चीज़ को इसके मकाम इसके सही मकाम पर रखने में मददगार होती है। तवाज़ो हर साहिब हक के हक को अदा करने और अदल व इंसाफ को बरकरार रखने की तरगीब देती है। इल्मुल अखलाक के माहिरीन तवाज़ो को उम्मुस सिफात और हर भलाई की बुनियाद करार देते हैं। अगर इंसान के अंदर ये खूबी पैदा हो जाए तो इसकी तमाम इखलाकी मुश्किलात हल हो जाती हैं, और अगर किसी में ये खूबी पैदा ना हो तो वह बाकी आला इखलाकी सफात से महरूम रहता है। इमाम मोहम्मद बाकर अलैहिस्सलाम या इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम से मनकूल है कि दो अफराद मस्जिद में दाखिल हुए, एक आबिद और एक गुनाहगार, लेकिन जब वह दोनों मस्जिद से निकले तो आबिद फासिक और फासिक सिद्दीक बन चुका था। इस तब्दीली का सबब यह हुआ कि आबिद खुद पसंदी के साथ मस्जिद में दाखिल हुआ था और अपनी इबादत पर मगरूर था, जबकि फासिक नादिम होकर मस्जिद में दाखिल हुआ था और अपने गुनाहों पर सदके दिल से तौबा कर रहा था। काफ़ी जिल नंबर 2 सफ़ा नंबर 314। रसूल अकरम ने फरमाया कि एक दिन इबलीस हज़रत मूसा के पास आया। हज़रत मूसा ने इससे पूछा, मलून ये बता कि वो कौन सा गुनाह है कि जब वो फरजंदे आदम से सरजद हो जाए तो इस पर मुसल्लत हो जाता है। इबलीस ने जवाब दिया कि जब कोई शख्स अपने आप पर इतराए और ख़ुद पसंदी में डूब जाए और अपने अमल को बड़ा समझने लगे और अपने गुनाह को हकीर समझने लगे तो मैं इस पर काबू पा लेता हूँ। काफ़ी जिल नंबर 2 सफ़ा नंबर 314। नंबर 50, इख्तदार तलबी और क़यामत से गफलत। क़ुरान मजीद में हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम के उस किस्से में बताया गया है कि उन्होंने अल्लाह तबारक व ताला से बेमिसाल सल्तनत की दरख्वास्त की थी। अल्लाह ताला ने इन्हें जो हुकूमत अता की थी वो सिर्फ इंसानों तक महदूद नहीं थी, बल्कि जिन्नात चरिंद और परिंद भी इनके अतात गुजार थे। वो परिंदों की बोली भी जानते थे। एक मरतबा हुदुद ने उन्हें कौम सबा और इनकी मलका का किस्सा सुनाया तो उन्होंने इससे ख़त व किताबत की और मलका सबा मसालहत के लिए आपके पास आईं। इस वक्त आपने दरबार में ऐलान किया था कि कोई है जो उनके आने से पहले उनका तख्त यहाँ ला दे। एक कवि हैकल जिन ने कहा कि आपकी महफिल बर्खास्त होने से पहले मैं मलका का तख्त यहाँ ले आऊँगा, लेकिन हज़रत सलमान इससे ज़्यादा जल्दी चाहते थे। चुनांचा आपके वज़ीर आसिफ बिन बरखिया ने, जिनके पास किताब इलाही का कुछ इल्म था, कहा कि मैं पलक झपकने से पहले मलका का तख्त यहाँ ले आऊँगा। चुनांचा उन्होंने एक इसमें इलाही पढ़ा और मलका का तख्त यमन से चश्मे ज़दन में हज़रत सलमान के पास पहुँच गया। हज़रत सलमान ने कहा कि मेरे रब का मुझ पर फजल है कि वो इतनी बड़ी सल्तनत और हुकूमत से मुझे आजमाना चाहता है, क्या मैं इसका शुक्र अदा करता हूँ या कुफरान नियमत करता हूँ। मौलिफ अर्ज़ करता है कि कुरान हकीम के तमाम किस्सों में तरबियती और इतकादी पहलू पाया जाता है। कुरान हकीम जनाब सुलेमान और जनाब जुलकरनैन के मुतालिक बताता है कि वह हुकूमत पाकर मगरूर नहीं हुए थे, उन्होंने हुकूमत को इंसानी खिदमत का एक ज़रिया समझा था। इन किस्सों से अहले इक्तदार को यह सबक दिया गया है, अगर वो चाहें तो हुकूमत और सल्तनत के ज़रिए आवाम की खिदमत कर सकते हैं,
लेकिन इसके लिए इंसान को हवाए नफ्स और हुब्बे दुनिया को दिल से निकालना पड़ता है और इख्तदार और हुकूमत को खुदा की देन समझकर बंदगान खुदा की खिदमत का जरिया बनाया जा सकता है। अल्लाह ताला फरमाता है, हम आखरत का घर इन लोगों के लिए मखसूस करेंगे जो ज़मीन में तकब्बुर और सरकशी के फसाद के ख्वाहिशमंद ना होंगे और नेक अंजाम परहेजगारों के लिए है। सूरह कसस आयत नंबर 83। हज़रत अमीर अल-मोमिनीन अलैहिस्सलाम ने हुकुमरानों को हुकूमत के हकीकी मकसद की तरफ मुतवज्जह करते हुए फरमाया था, इस ज़ात की कसम जिसने दाने को शगाफ्ता किया और ज़ी रूह चीज़ें पैदा की, अगर बैत करने वालों की मौजूदगी और मदद करने वालों के वजूद से मुझ पर हुज्जत तमाम ना हो गई होती और वह अहद ना होता जो अल्लाह ने उलमा से ले रखा है कि वह जालिम की शिकम पूरी और मजलूम की भूख पर सुकून और इकरार से ना बैठेंगे, तो मैं खिलाफत की बाग दौड़ इसी के कंधे पर डाल देता और इसके आखिर को इस प्याले से सैराब करता जिस प्याले से इसको अव्वल सैराब किया गया था, और तुम अपनी दुनिया को मेरी नज़र में बकरी की छींक से भी ज़्यादा नाकाबिल इतना पाते। नहजुल बलागा खुतबा नंबर 3। नहजुल बलागा खुतबा नंबर 129 में रब्बुल इज़्ज़त से राज़ो न्याज करते हुए अमीरुल मोमिनीन ने अपनी हुकूमत का मकसद इन अल्फाज में बयान फरमाया था, बार इलाह तू खूब जानता है कि जो कुछ भी हमसे जाहिर हुआ इसलिए नहीं था कि हमें तसल्लुत और इख्तदार की ख्वाहिश थी या माल दुनिया की तलब थी, बल्कि इसलिए था कि हम दीन के निशानात को फिर इनकी असली जगह पर पलटाएं और तेरे शहरों में अमन और बहबूदी की सूरत पैदा करें ताकि तेरे सितम रसीदा बंदों को कोई खटका ना रहे और तेरे वो अहकाम फिर से जारी हो जाएं जिन्हें बेकार बना दिया गया है। हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने मदीने से निकलते वक्त अपने भाई मोहम्मद बिन हनफिया के नाम एक वसीयतनामा तहरीर किया था जिसमें आपने अपने क़याम के मकसद को बयान करते हुए फरमाया था, मेरा मकसद शरंगीदी फैलाना या ऐश की ज़िंदगी गुजारना या फसाद फैलाना या जुल्म करना नहीं है, मैं चाहता हूँ कि अपने नाना की उम्मत की इस्लाह करूँ, मेरा मकसद अमर बिल मारूफ और नहीं अनल मुनकर है और मैं तो अपने नाना और बाबा अली इब्न अबी तालिब की सीरत की पैरवी कर रहा हूँ। बिहारुल अनवार जिल नंबर 44 सफ़र नंबर 330। इख्तदार तलबी ख़तरनाक है। मुअम्मर बिन खल्लाद बयान करते हैं कि मैंने इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम के सामने एक शख्स के मुतालिक कहा कि वो इख्तदार का तलबगार है। ये सुनकर आपने फरमाया, दीन मुस्लिम के लिए हुब्ब रियासत इससे ज़्यादा ख़तरनाक है कि बकरियों के रेवड़ पर दो भेड़िया हमला आवर हों और इसका कोई निगहबान ना हो। वसाइलु शिया जिल नंबर 11 सफ़र नंबर 279। अब्दुल्ला बिन मुस्कान बयान करते हैं कि इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, तुम रियासत तलब लोगों से दूर रहो, खुदा की कसम जो शख्स ये तमन्ना करता हो कि लोगों का रहनुमा और सरबरा हो वो ख़ुद भी हलाक होगा और अपने साथियों को भी हलाकत में डाल लेगा। वसाइलु शिया जिल नंबर 11 सफ़र नंबर 289। मोहम्मद बिन मुस्लिम कहते हैं कि इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने मुझसे फरमाया कि क्या तुम समझते हो कि मैं तुम्हारे अखियार और अशरार को नहीं पहचानता, हाँ बाखुदा तुम में से अशरार वो हैं जो चाहते हैं कि लोग इनके पीछे चलें, ऐसे लोग या तो लाजमन झूठे हैं या फिर कोता नज़र हैं। वसाइलु शिया जिल नंबर 11 सफ़र नंबर 280। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, जो इख्तदार तलब हुआ वो हलाक हुआ। काफ़ी जिल नंबर 2 सफ़र नंबर 297। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, लानत है उस शख्स पर जो रईस और पेशवा बनना चाहता हो। इस हदीस के वसी तर तनाजुर में अंजुमन इदारा मदरसा हौजा पार्टी और मुल्क वगैरह सबकी सरबराही आती है।
आयतुल्ला मोहसिनुल हकीम इज्तिहाद व तकलीद मसला नंबर 22 के ज़ेल में तहरीर फरमाते हैं, जब किसी आला ओहदेदार में अदल की कुव्वत ना रहे, वो एहतियात का दामन और अपना एहतसाब करना छोड़ दे, तो इसकी उसकी अदालत जल्दी कालादम हो जाती है। इस एतबार से मरजियत एक ख़तरनाक मुकाम है जो बड़े बड़ों के कदम डगमगा देती है। अल्लामा मोहम्मद जवाद अपनी किताब शिया और जाबिर हुक्मरान मदबूआ मजमू इल्मी इस्लामी में तहरीर फरमाते हैं, इसमें कोई शक नहीं कि दीनी सरबराही में दिलचस्पी ज़्यादा ख़तरनाक और ज़्यादा नुकसानदेह है। सिर्फ अहले बैत असमत और ख़ानदान इसमत के पैरो जो उंगलियों पर गिने जा सकते हैं, इस ख़तरे से महफूज हैं। रियासत हासिल करने के मंसूबे बनाता हो और अपने लिए हिमायत की बातें करता हो, काफ़ी जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 297। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि खुदा की नाफरमानी की इब्तिदा 6 चीज़ों से हुई। नंबर 1 दुनिया की मोहब्बत, नंबर 2 रियासत की मोहब्बत, नंबर 3 ग़िज़ा की मोहब्बत, नंबर 4 औरत की मोहब्बत, नंबर 5 नींद की मोहब्बत, नंबर 6 ऐशो आराम की मोहब्बत। खसाइल जिल नंबर 1 सफ़ा नंबर 106 बिहारुल अनवार, जिल नंबर 70 सफ़ा नंबर 153। नंबर 51 गीबत। अल्लाह ताला सतारुल उयूब है, जो बंदा गुनाह करता है अल्लाह ताला इसको जल्दी रुसवा नहीं करता। वो अपने फरिश्तों को हुक्म देता है कि 7 घंटे तक बंदे के गुनाहों को ना लिखें कि शायद वो तौबा कर ले। 7 घंटे के बाद फरिश्ते गुनाह को इसके नामे अमाल में लिख देते हैं, मगर आखिरी उम्र तक इसके लिए तौबा का दरवाज़ा खुला रहता है। खुदा ने तौबा के लिए सिर्फ निदामत की शर्त रखी है। अल्लाह ताला जिस तरह दुनिया में अपने गुनाहगार बंदे को रुसवा नहीं करता, इसी तरह वो आखिरत में भी उसको रुसवा नहीं करेगा। क़यामत में वो जिस गुनाहगार के गुनाहों से दरगुजर करने का इरादा फरमाएगा, इसके गुनाहों से मखलूक को आगाह नहीं करेगा, बल्कि बराए रास्त गुनाहगार से कहेगा कि तूने फला फला गुनाह किया था। बंदा अपने गुनाहों का इकरार कर लेगा। इस वक्त अल्लाह ताला फरिश्तों को हुक्म देगा कि इसके नामाए अमाल में जो गुनाह लिखे हैं इनको मिटा दो और इनकी जगह नेकियाँ लिख दो, और उसका नामाए अमाल लोगों के सामने पेश करो। जब लोग उसका नामाए अमाल देखेंगे तो एक दूसरे से कहेंगे कि ये कैसा शख्स है जिसने ज़िंदगी में एक भी गुनाह नहीं किया। इंसान को भी खुदाई सिफात का मजहर होना चाहिए, जिस तरह अल्लाह ताला सतारुल अयूब है, इसी तरह इंसान को भी चाहिए कि वो दूसरों की ख़ताओं पर पर्दा डाले, इनसे बदगुमान ना हो, इनके ऐब तलाश ना करता फिरे, और गुनाहों को बुनियाद बनाकर इनकी गीबत ना करे और इनको सरे आम रुसवा ना करे। अल्लाह ताला फरमाता है, ऐ ईमान वालों, बहुत गुमान करने से एतराज़ करो कि बाज़ गुमान गुनाह है, और एक दूसरे के माल का तजस्सुस ना किया करो और ना एक दूसरे की गीबत करो। क्या तुम में से कोई इस बात को पसंद करेगा कि अपने मरे हुए भाई का गोश्त खाए? इससे तुम ज़रूर नफरत करोगे। तो गीबत ना करो और खुदा से डरते रहो, बेशक खुदा तोबा कबूल करने वाला मेहरबान है। सूरह हुजरात आयत नंबर 22। बेशक वो लोग जो ये चाहते हैं कि अहले ईमान में बुराई को फ़रोग मिले, इनके लिए दर्दनाक अजाब है। सूरह नूर आयत नंबर 19। खराबी हर ताना जन और ऐब जो के लिए, जो माल जमा करता है और इसको गिन गिन कर रखता है और ख्याल करता है कि उसका माल हमेशा बाकी रखेगा, हरगिज़ नहीं, वो ज़रूर हुतमा में डाला जाएगा, और तुम क्या जानो कि हुतमा क्या है। वो खुदा की भड़काई हुई आग है जो दिलों तक चढ़ जाएगी, वो आग इनके ऊपर घेर दी जाएगी लंबे लंबे सुतूनों के साथ। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो शख्स मोमिन के मुतालिक हर देखी और सुनी हुई बात बयान करे, वो इस आयत की जमन में शामिल है। काफ़ी जिल नंबर 2 सफ़ा नंबर 357। इमाम हसन अस्करी अलैहिस्सलाम ने फरमाया है, जान लो कि अपने मोमिन भाई की गीबत करना जो आले मोहम्मद का शिया हो मुर्दार खाने से बड़ा हराम है।
رسول مقبول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے کہ غیبت کرنا زنا کرنے سے بھی بڑا گناہ ہے، کیونکہ زانی توبہ کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی توبہ قبول کرتا ہے، جبکہ غیبت کرنے والے کی اس وقت تک بخشش نہیں ہوگی جب تک دوسرا فریق اسے معاف نہ کرے گا۔ آ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص کسی مومن کی غیبت کرے اور اس کا وہ عیب بیان کرے جو اس میں موجود ہو تو اللہ تعالیٰ ان دونوں کو جنت میں جمع نہیں کرے گا۔ اگر کوئی کسی مومن کی غیبت کرے اور ایسا عیب بیان کرے جو اس میں موجود نہ ہو تو اس کا رابطہ اس مومن سے ٹوٹ جاتا ہے اور غیبت کرنے والا دوزخی بن جاتا ہے، وہ ہمیشہ دوزخ میں رہے گا جو کہ برا ٹھکانہ ہے۔ وسائل الشیعہ جلد نمبر 8 صفحہ نمبر 602۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ شخص جھوٹا ہے جو اپنے آپ کو حلال زیادہ سمجھتا ہے اور غیبت کے ذریعے لوگوں کا گوشت کھاتا ہے۔ غیبت سے پرہیز کرو کیونکہ وہ خدا کی وہ دوزخ کے کتوں کی غذا ہے۔ بہار الانوار جلد نمبر 72 صفحہ نمبر 248۔ رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص اپنے ایمانی بھائی کی غیبت کرے اور اس کی بے عزتی کے لیے اقدام کرے تو اس کا پہلا قدم ہی دوزخ میں ہوتا ہے۔ وسائل الشیعہ جلد نمبر 8 صفحہ نمبر 602۔ مقاصد جلد نمبر 1 صفحہ نمبر 326۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ حضرت موسیٰ کو وہی ہوئی کہ غیبت کرنے والا اگر توبہ کر لے تو وہ سب سے آخر میں جنت میں جائے گا، اور اگر توبہ نہ کرے تو سب سے پہلے جہنم میں جائے گا۔ بہار الانوار جلد نمبر 62 صفحہ نمبر 222۔ امام جعفر صادق علیہ السلام سے منقول ہے کہ نبی کریم نے فرمایا اہل ایمان کی لغزشوں کو آشکارا نہ کرو، جو ایسا کرے گا اللہ اس کا پردہ فاش کر دے گا اور وہ رسوا ہو جائے گا اگرچہ وہ اپنے گھر کے اندر ہی بیٹھا ہوا ہو۔ کافی جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 357۔ غیبت سے روکنا واجب ہے، ایک مومن پر دوسرے مومن کی خیر خواہی فرض ہے۔ اس خیر خواہی کا ایک تقاضا یہ بھی ہے کہ انسان اپنے مومن بھائی کا دفاع کرے اور جب کبھی دیکھے کہ کوئی اس کی بدگوئی کر رہا ہے اور اس کی خامیوں کو منظر عام پر لا رہا ہے تو اس کا دفاع کرے اور غیبت کرنے والے کو غیبت سے روکے۔ شیخ اعظم شیخ مرتضیٰ انصاری المقاصد میں لکھتے ہیں بہت سی احادیث سے ثابت ہوتا ہے کہ برادر مومن کی غیبت کی تردید ضروری ہے، جیسا کہ المجالس میں حضرت ابو ذر سے منقول ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جس کے سامنے اس کے مومن بھائی کی غیبت ہو رہی ہو اور وہ اپنے مومن بھائی کی مدد کر سکتا ہو اور وہ مدد کرے تو اللہ تعالیٰ دنیا و آخرت میں اس کی مدد کرے گا، اور اگر مدد کی قوت رکھنے کے باوجود وہ اس مومن کی مدد نہ کرے تو اللہ تعالیٰ دنیا و آخرت میں اس کو بے یار و مددگار چھوڑ دے گا۔ بحوالہ امالی شیخ طوسی جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 150۔ شیخ صدوق کی عقاب الاعمال میں ہے کہ رسول اکرم نے فرمایا جہاں کسی مومن کی غیبت ہو رہی ہو وہاں موجود کوئی مومن اپنے بھائی کی غیبت کرنے سے روکے اور اس کا دفاع کرے تو اللہ تعالیٰ دنیا و آخرت میں خطرات کے 1000 دروازے اس کے لیے بند کر دے گا، اور اگر کسی مومن بھائی کی غیبت سن کر اس کا دفاع نہ کرے اور غیبت کی تشویق کرے تو وہ غیبت کرنے والے کے ساتھ برابر کا شریک ہوگا۔ صفحہ نمبر 335۔ مقاصد کی حدیث کے الفاظ ہیں اس پر غیبت کرنے والے سے 70 گنا زیادہ گناہ ہوگا۔ غیبت کا علاج، شہید ثانی نے رسائل العشر میں لکھا ہے کہ غیبت گناہ کبیرہ ہے، غیبت کی وجہ سے معاشرتی برائیاں جنم لیتی ہیں جس کے نتائج بڑے خطرناک ہوتے ہیں۔ غیبت اللہ تعالیٰ کے مقصد کے خلاف ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ چاہتا ہے کہ لوگوں کے دلوں میں الفت اور وحدت ہو اور معاشرے کی تقسیم کا سبب بنتی ہے۔ بہت سے کبیرہ گناہوں کا نقصان جزوی اور شخصی ہے مگر غیبت کا نقصان پورے معاشرے کو ہوتا ہے۔ شرح اسلام کا ہدف یہ ہے کہ امت کے دلوں میں
یکجائی ہو اور پوری امت اللہ کے راستے پر گامزن ہو، پورا اسلامی معاشرہ واجبات کو ادا کرے اور محرمات سے اجتناب کرے، اور یہ مقصد اس وقت تک حاصل نہیں ہو سکتا جب تک دلوں میں محبت و یگانگت نہ ہو اور افراد امت ایک دوسرے سے تعاون نہ کریں۔ اسلام یہ تقاضا کرتا ہے کہ پوری امت کے افراد عبد واحد کی حیثیت سے خدا کی فرما برداری کریں، اور اس کے لیے ضروری ہے کہ دل میں ایک دوسرے کے لیے بغض و حسد سے پاک ہوں۔ غیبت دلوں میں بغض و عناد پیدا کرتی ہے اور اسلامی وحدت کے لیے سخت نقصان دہ ثابت ہوتی ہے۔ رسائل الشہید صفحہ نمبر 289، وَلَيْلُ لِكُلِّ حُمَزَةٍ لَمَزَةٍ کی تفسیر میں آیا ہے کہ حمزہ سے مراد وہ شخص ہے جو دوسرے کو طعنے دیتا ہے، اور لمزہ سے مراد وہ شخص ہے جو غیبت کے ذریعے مردہ لوگوں کا گوشت کھاتا ہے۔ نبی اکرم کا فرمان ہے کہ خدا کی قسم، غیبت کی تاثیر مومن کے دین کے لیے ماس خورہ کی بیماری سے زیادہ خطرناک ہے۔ کافی جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 356۔ یہی وجہ ہے کہ ہمارے بعض علماء سلف صرف نماز روزے کو ہی عبادت نہیں سمجھتے تھے، وہ فرماتے تھے کہ اصل عبادت یہ ہے کہ لوگوں کی عزت میں بٹا نہ لگایا جائے۔ رسائل الشہید صفحہ نمبر 289۔ جہاں غیبت جائز ہے، شیخ انصاری المقاسم میں لکھتے ہیں، اخبار معصومین سے مستفاد ہوتا ہے کہ غیبت اس لیے حرام ہے کہ اس سے مومن کی عزت کو بٹا لگتا ہے اور اسے اذیت پہنچتی ہے۔ اگر اس کے مقابلے میں غیبت کرنے والے یا سننے والے اس کی غیبت کی جا رہی ہے ہو، یعنی اس تیسرے شخص کے نقصان کی نسبت فائدہ زیادہ ہو، جسے شریعت مومن کی عزت کے تحفظ سے زیادہ اہمیت دیتی ہو، تو غیبت حرام نہیں رہے گی۔ یہاں بھی حقوق اللہ اور حقوق العباد کے درمیان اہم فلاحم کی طرح کا قانون لاگو ہوتا ہے۔ شہید ثانی اپنی کتاب کشف العربیہ میں لکھتے ہیں کہ مومن کا عیب بیان کرنا تب جائز ہوتا ہے جب اس سے صحیح اور شرعی ہدف مقصود ہو، اور اس ہدف کو غیبت کے ذریعے حاصل کرنا ممکن نہ ہو۔ جن لوگوں کے لیے غیبت کی حرمت ہو جاتی ہے، ان میں سے چند یہ ہیں: نمبر 1، حادیان دین کے ارشادات سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ جو شخص اعلانیہ برائی کرتا ہو، اس کی غیبت جائز ہے۔ امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں، جب فاسق کھل کر فسق کا اظہار کرے تو نہ اس کے لیے احترام ہے اور نہ اس کی غیبت حرام ہے۔ وسائل الشیعہ جلد نمبر 8 صفحہ نمبر 604۔ جو حیا کی چادر اتار پھینکے، اس کی غیبت حرام نہیں۔ تین طرح کے لوگ احترام کے قابل نہیں ہیں: نمبر 1 بدعتی، نمبر 2 ظالم حکمران، نمبر 3 اعلانیہ گناہ کرنے والا۔ وسائل الشیعہ جلد نمبر 8 صفحہ نمبر 605۔ ان اخبارات اور روایات کا اطلاق اس امر کا متقاضی ہے کہ اعلانیہ فسق و فجور کرنے والے کی غیبت جائز ہے، اگرچہ غیبت کرنے والے کے پیش نظر کوئی صحیح غرض نہ بھی ہو۔ نمبر 2، سورہ شعراء آیت نمبر 41 اور 42 میں ہے، اور جس پر ظلم ہوا ہو اور وہ اس ظلم کے بعد انتقام لے، تو ایسے لوگوں پر کوئی الزام نہیں۔ الزام تو ان لوگوں پر ہے جو لوگوں پر ظلم اور زمین پر ناحق زیادتیاں کرتے ہیں، انہی لوگوں کے لیے دردناک عذاب ہے۔ انہیں سورہ نساء آیت نمبر 148 میں ہے، خدا اس بات کو پسند نہیں کرتا کہ کوئی کسی کو اعلانیہ برا کہے، مگر وہ جو ظلم مظلوم ہو، اور خدا سب کچھ سنتا اور جانتا ہے۔ بعض فقہا فرماتے ہیں کہ مظلوم کو اس شخص کے سامنے شکایت کرنے کا حق ہے جو ظلم کو دور کر سکتا ہو۔ اس ایک شخص نے امام جعفر صادق علیہ السلام سے ان کے ایک صحابی کی شکایت کی، تھوڑی دیر بعد وہ صحابی بھی آ گیا۔
इससे फरमाया, क्या बात है, फला शख्स तुम्हारी शिकायत कर रहा है। इसने कहा, मैंने इसका कोई कसूर नहीं किया, अलबत्त मैंने कर्ज की वसूली के लिए इस पर सख्ती की है। इमाम अलैहिस्सलाम गुस्से की वजह से उल्ट बैठे और फरमाया, क्या तू ये समझता कि कर्ज अदा करने की सख्त ना रखने वाले से कर्ज का मुतालबा करके तूने इसके हक में कोई जुल्म नहीं किया? क्या तूने सूरह रात की आयत नंबर 21 नहीं पढ़ी? क्या तू समझता है कि अहले ईमान को ये खदशा था कि खुदा इन पर जुल्म करेगा? बाखुदा नहीं, उन्हें ख़तरा ये था कि खुदा कहीं हिसाब में सख्ती ना करे। लिहाजा जो शख्स दुनिया में अपने भाई पर कर्ज वसूल करने की में सख्ती करता है जबकि वो कर्ज अदा करने के काबिल ना हो तो वो गुनाह करता है और खुदा आखरत में इससे हिसाब में सख्ती करेगा। काफी जिल्द नंबर 5 सफर नंबर 100। नंबर 3, मशवरा तलब करने वालों की खैर ख्वाही वाजिब है और इससे खयानत करना हराम है। इसका गुनाह गिबत से कहीं ज़्यादा है। हद ये कि अगर कोई शख्स खतरात में घिरा हुआ हो, अगर चाहे वह मशवरा ना भी करे तब भी इसकी खैर ख्वाही करना वाजिब है। लिहाजा गिबत की हुरमत अपनी जगह, लेकिन दीनी भाई की खैर ख्वाही इससे कहीं ज़्यादा ज़रूरी है। इस मसले की वजाहत के लिए मिसाल देखिए, अगर एक शख्स अपनी बेटी की शादी के सिलसिले में किसी से मशवरा करे, मसलन ये कहे कि फला शख्स ने मेरी बेटी का रिश्ता मांगा है, आप बताएं कि वो कैसा शख्स है। इस सूरत में मशवरा मांगने वाले को इस शख्स की हकीकत बताना ज़रूरी है ताकि वो अंधेरे में ना रहे। मुतरजम। नंबर 4, रिवायत सही में अब्दुल्ला बिन सनान ने रावी मरवी है कि एक शख्स रसूल खुदा की खिदमत में हाजिर हुआ और अपनी माँ की बदकिरदारी का शिकवा करते हुए कहा कि या रसूल अल्लाह, मेरी माँ किसी भी हाथ बढ़ाने वाले के हाथ को पीछे नहीं हटाती, अब मैं इससे क्या सलूक करूँ? आ हजरत ने फरमाया कि दरवाज़ा बंद कर दो ताकि कोई इसके पास ना आ सके। इसने कहा, या रसूल अल्लाह, मैंने ये भी करके देख लिया लेकिन कुछ फ़ायदा नहीं हुआ। आ हजरत ने फरमाया, इसे घर में कैद कर दो ताकि वो बाहर ना जा सके, ऐसे इसे महरूमात से बचाना इसके साथ तुम्हारी सबसे बड़ी नेकी है। नंबर 5, अगर कोई शख्स गुनाहों का आदि बन रहा हो तो इसकी पर्दापोशी करने के बजाय इसके गुनाहों को बयान करना चाहिए। ये अमल गीबत नहीं बल्कि इस शख्स पर एहसान है और नहीं अनिल मुनकर के दलाइल से भी ये बात साबित हुई है। जैसा कि रसूल अकरम का फरमान है कि तुम में से जो बुराई होते हुए देखे और ताकत रखता हो तो इसे हाथ से रोके, और जो हाथ से रोकने की ताकत ना रखता हो वो ज़बान से रोके, और जो ज़बान से भी मजम्मत ना कर सकता हो वो दिल में बुराई से नफरत करे। वसाइलु शिया जिल नंबर 11 सफ़ा नंबर 407। नंबर 6, जो शख्स अपने शुभात की वजह से लोगों को गुमराह करने में मसरूफ़ हो इसकी गीबत करना जायज़ है। मसलन एक बिदती के मुतालिक अंदेशा हुआ कि ये सादा लोग इन आवाम को गुमराह करेगा तो इस सूरत में इसकी गीबत करना जायज़ है, क्योंकि बिदती की इज्जत का तहफ़ इतना अहम नहीं है जितना खलके खुदा की को इसकी गुमराही से बचाना ज़रूरी है। नंबर 7, अगर किसी शख्स के जिस्मानी आज़ा में नुक्स हो और वह लोगों में अपने ऐप की वजह से पहचाना जाता हो, मसलन कोई शख्स काना, भेंगा, लंगड़ा या कनकटा हो और इसी नाम से मशहूर हो तो इसे इस नाम से याद करना गीबत नहीं है। अगर कोई खुद को झूठ मूठ सैयद कहलवाए तो इस झूठे मुद्दई नसब की हकीकत बताना गीबत नहीं है। जैसा कि ज़ैनब कज़ाबा का वाक़या मशहूर है, इसने दावा किया था कि मैं अली और फातिमा की बेटी ज़ैनब हूँ और रसूल अकरम ने मुझे दुआ दी थी कि मैं हमेशा जवान रहूँगी। इमाम अली रज़ा अलैहि सलाम ने फरमाया था कि इसकी आजमाइश करो और इसे दरिंदों के सामने डाल दो, अगर ये सच्ची होगी तो दरिंदे इसे नुकसान नहीं पहुंचाएंगे वरना इसे खा जाएंगे। वो ये सुनकर वो औरत डर गई और बोली कि अगर औलाद रसूल होने का यही मैयार है तो आप दरिंदों की कछार में जाएं। अलगर्ज इमाम दरिंदों की कछार में था और दरिंदों ने आग को कुछ ना किया। बाद रिवायत के मुताबिक ज़ैनब कज़ाबिया को इस कछार में डाला गया तो दरिंदे उसे खा गए। नंबर 9, मजलूम का हक साबित करने के लिए गीबत जायज़ है, क्योंकि मजलूम का हक साबित करना किसी की इज्जत कायम रखने से ज़्यादा अहम है। नंबर 10, इस्लामी अहकाम की तफसील अहादीस से साबित होती है
और हदीस का सही होना नहायत ज़रूरी है, इसीलिए रावियाने हदीस पर जिरा करना गीबत में शामिल नहीं है, क्योंकि अहकाम व मारिफ़ इलाही का इस्बात किसी की आबरू के तहफ़ से ज़्यादा अहम है। नंबर 11, अगर कोई किसी मुसलमान की गीबत ऐसे शख्स के सामने करे जो पहले से ही इसके ऐब जानता हो तो ऐसी गीबत हराम नहीं है, क्योंकि इससे गीबत शुदा फ़र्द की नई हितक इज्जत लाजिम नहीं आती। मौलिफ अर्ज़ करता है कि फुका ने इन 11 मवारिद को हुरमत गीबत से मुस्तस्ना करार दिया है। हमारे नज़दीक इनमें से बाज़ मवारिद ऐसे भी हैं जिनमें हराम का शुबा पाया जाता है, लिहाजा एहतियात ज़रूरी है। वल्ला आलम बिस्सवाब। यहाँ पर हम ये भी वाज़े कर देना चाहते हैं कि गीबत करने की तरह से गीबत सुनना भी हराम है। हज़रत रसूल अकरम से मनकूल है कि गीबत सुनने वाला गीबत करने वाले के बराबर है। इमाम जाफर सादिक अलैहिस्सलाम ने फरमाया है, दीनी भाई की गीबत करना कुफ्र है। गीबत सुनने वाला और इस पर राज़ी होने वाला मुशरिक है।